सावन सोमवार की एक प्रसिद्ध कथा भगवान शिव और माता पार्वती की भक्ति तथा सोमवार व्रत के महत्व को बताती है। मान्यता है कि श्रद्धा पूर्वक इस कथा को सुनने और भगवान शिव का स्मरण करने से मनुष्य के जीवन में सुख, शांति और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। एक समय की बात है, एक नगर में एक बहुत ही धनवान साहूकार रहता था। उसके घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं थी, लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी। संतान प्राप्ति की इच्छा से वह प्रत्येक सोमवार भगवान शिव का व्रत रखता और पूरे विधि विधान से शिवलिंग का पूजन करता था। साहूकार की भक्ति देखकर माता पार्वती ने भगवान शिव से कहा, हे प्रभु, आपका भक्त इतनी श्रद्धा से आपकी पूजा करता है, इसकी मनोकामना क्यों पूरी नहीं होती? भगवान शिव ने कहा, हे पार्वती, प्रत्येक जीव को उसके कर्मों के अनुसार फल प्राप्त होता है। फिर भी जो भक्त सच्चे मन से मेरी आराधना करता है, मैं उसकी भक्ति को व्यर्थ नहीं जाने देता। कुछ समय बाद भगवान शिव की कृपा से साहूकार के घर पुत्र का जन्म हुआ, लेकिन ज्योतिषियों ने बताया कि यह बालक केवल 16 वर्ष की आयु तक ही जीवित रहेगा। यह सुनकर साहूकार बहुत दुखी हुआ, लेकिन उसने अपनी शिव भक्ति नहीं छोड़ी। जब पुत्र बड़ा हुआ तो साहूकार ने उसे शिक्षा प्राप्त करने के लिए उसके मामा के साथ काशी भेज दिया। रास्ते में दोनों एक नगर में पहुंचे। वहां राजा की पुत्री का विवाह होने वाला था। संयोग से वर पक्ष में कुछ समस्या उत्पन्न हो गई। साहूकार के पुत्र को देखकर लोगों ने उसे वर के रूप में प्रस्तुत कर दिया और उसका विवाह राजकुमारी से हो गया। लेकिन साहूकार के पुत्र को पता था कि उसकी आयु बहुत कम है। विवाह के बाद उसने राजकुमारी को पूरी सच्चाई बता दी। कुछ समय बाद उसके 16 वर्ष पूरे होने वाले थे। वह लगातार भगवान शिव का स्मरण करता रहा। 16 वर्ष की आयु पूरी होते ही उसे मृत्यु आ गई। राजकुमारी विलाप करने लगी। तभी माता पार्वती ने भगवान शिव से कहा, हे महादेव, इस कन्या का दुख मुझसे देखा नहीं जा रहा। भगवान शिव ने अपने भक्त की भक्ति और उसके परिवार की श्रद्धा को देखकर उस युवक को पुनः जीवन प्रदान कर दिया। जब यह समाचार साहूकार तक पहुंचा तो उसके आनंद की सीमा नहीं रही। उसने भगवान शिव को धन्यवाद दिया और जीवन भर सोमवार व्रत तथा शिव भक्ति करने का संकल्प लिया। तभी से सावन के सोमवार को भगवान शिव की पूजा और व्रत का विशेष महत्व माना जाता है। हर हर महादेव।